हेलो फ्रेंड, आज मैं बनाने जा रही हूँ टेस्टी मूंग दाल। सबसे पहले मैं इसे अच्छे से भून लूँगी, क्योंकि नहीं भूनेंगे तो इसका कच्चापन आ जाएगा, इसलिए मैं इसे अच्छे से भून लेती हूँ। अभी हल्का हल्का लाल टाइप का होते जा रहा है, इसको अच्छे से अभी और भूनेंगे। अब ये हो गया है, अब हम इसे उतार लेंगे गैस से। अब एक सीटी लग गई है। अब मैं इसमें डालूंगी प्याज, लहसुन, हरी मिर्च और धनिया के पत्ते। तो अब मैं सबसे पहले इसमें सरसों का तेल डालूंगी। अब तेल को थोड़ा गर्म होने देते हैं। इसके बाद इसमें मैं ऐड करूंगी सरसों, पीला वाला सरसों, जिससे कि टेस्ट अच्छा आता है, इसलिए मैं वही डालती हूँ इसमें। अब मैं इसमें पीला सरसों डाल देती हूँ और इसे ढक देती हूँ। अब ये सरसों पकने लगी है। जब तक ये काला नहीं हो जाए तब तक पकने देती हूँ। अब मैं इसमें एक साथ हरी मिर्च और लहसुन कटी हुई डालूँगी। फिर मैं इसे चला लूँगी अच्छे से। जब तक लहसुन लाल हो जाए तब तक चलाती रहूँगी, क्योंकि अच्छे से नहीं भूनूंगी तो लहसुन कच्चा रह जाता है, उसका टेस्ट अच्छा नहीं लगता है खाने में। इसे मैं फिर से चला लूँगी एक बार। थोड़ा सा और इसे पकने दूँगी अभी। अब ये पक गया है। अब मैं इसमें ऐड करूँगी कटी हुई प्याज। अब मैं इसमें प्याज डाल दी हूँ और इसे अच्छे से भून लूँगी। थोड़ा सा इसे भून लेते हैं। इसके बाद इसमें ऐड करेंगे हल्दी, मिर्च पाउडर, धनिया पाउडर, गरम मसाला। हल्दी पाउडर डाल दी हूँ, उसके बाद मिर्च पाउडर। अब धनिया पाउडर डालूँगी, थोड़ा सा ही डालूँगी, ज़्यादा नहीं डालूँगी। अब गरम मसाला डालूँगी। अब इसे चला दूँगी अच्छे से। अब मैं इसमें थोड़ा सा हरी धनिया का पत्ता ऐड करूँगी, ताकि इसका टेस्ट अच्छा आता है इससे। अब मैं इसे अच्छे से भून लूँगी जब तक ये लाल हो जाए तब तक। अब ये अच्छे से भुन गए हैं। इसमें अब मैं बनी हुई दाल जो रखी थी वो ऐड करूँगी। अब मैं इसे अच्छे से चला लूँगी। इस दाल को आप रोटी के साथ, चावल के साथ भी खा सकते हो। ये खाने में बहुत टेस्टी लगेगी। एक बार आप लोग ट्राई ज़रूर करना। और अगर वीडियो अच्छी लगे तो एक लाइक, सब्सक्राइब एंड शेयर ज़रूर करना। इसे थोड़ा सा पकने देते हैं। इसके बाद इसमें फिर हम हरी धनिया के पत्ते ऐड कर देंगे और गैस का फ्लेम बंद कर देंगे। अब देखिए ये पक गया है। इसमें हरी धनिया का पत्ता ऐड कर देंगे और अब हम इसे गैस का फ्लेम ऑफ कर देंगे। और इसमें हम थोड़ा सा डालेंगे घी।
जिससे कि टेस्ट और अच्छा आए। अब मैं इसमें घी डाल रही हूँ। अब इसे मिला दूँगी अच्छे से। और अब गैस का फ्लेम ऑफ कर देते हैं। उसके बाद देखिए कैसे बना। अब ये बन गया है। अब ये बनके रेडी है।